हेलो एंड वेलकम टू अनदर वीडियो। वैसे आज मेरा व्लॉग बनाने का कोई मन नहीं था, बट आज है यहाँ पे स्नो स्टॉर्म। वैसे हमारे आने के बाद एक स्नो स्टॉर्म मैंने देख लिया है। इंटरेस्ट मी तब इतना मुझे भयानक नहीं लगा, बट आई मीन डरावना नहीं लगा। बट आज का जो ये स्नो स्टॉर्म है, आज दोपहर से लेके कल मॉर्निंग तक कंटिन्यू स्नो होने वाली है, ऐसा सुना है। देखते हैं बाहर का माहौल क्या है। और स्नो बहुत हो रही है, स्नोफ्लेक्स बड़े बड़े हैं। तो अभी मैं बस कियान को स्कूल लेने जाऊंगी, तब आपको लेके चलती हूँ और दिखाती हूँ बाहर कैसा माहौल है। कंटिन्यू मेल चेक कर रही हूँ स्कूल के, कि शायद स्कूल से कुछ मेल आ जाए कि यू कैन पिक अप योर किड और समथिंग लाइक दैट, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। एवरीथिंग इज गोइंग नॉर्मल। मैंने अमेजोन से कुछ प्रोडक्ट्स ऑर्डर किए थे, वो भी टाइम पे डिलीवर हो गए हैं। ऑफिस जाने वाले बंदे ऑफिस गए हैं, कुछ भी बंद नहीं है। मतलब एवरीथिंग इज गोइंग नॉर्मल। मे बी कल सुबह तक बहुत ज़्यादा जब स्नो एक्यूमुलेट हो जाएगा तो शायद कुछ नोटिस आएगी, बट तब तक एवरीथिंग इज नॉर्मल। और मैंने सुना है कि आज 5 से 10 सेंटीमीटर की स्नो पड़ने वाली है। द मीनिंग ऑफ 5 से 10 मीटर की स्नो पड़ने वाली है, मतलब स्नो गिरती रहती है और वो एक्यूमुलेट हो जाती है। सो वो टोटल जो उसकी हाइट होती है स्नो की लेयर्स की, दैट विल बी 5 सेंटीमीटर टू 10 सेंटीमीटर। सो या इतनी स्नो गिरने वाली है। बट मैंने सुना कई जगह पर तो आज ओंटारियो में 70 टू 80 सेंटीमीटर स्नो पड़ने वाली है। आई डोंट नो अबाउट दैट एरिया, बट हम जो एरिया में रहते हैं दैट इज नियर टू ब्रैम्पटन, तो वहाँ पे इतनी स्नो नहीं गिरती है, वैसा सुनने में आया है। वी आर ऑल्सो न्यू इमिग्रेंट, सो वी डोंट नो, बट येस सुनी हुई बात तो यही है। चलो देखते हैं स्नो स्टॉर्म। बस मैं क्विकली लंच करती हूँ और फिर चलते हैं। लंच है टडा स्पेगेटी। वैसे मुझे ये स्पेगेटी इतनी पसंद नहीं है, बट कियान के लिए मैंने लंच के लिए बनाई थी और वो थोड़ी ज़्यादा बन गई थी, तो मुझे खानी पड़ेगी। और चलो चलते हैं कियान को लेने। और ऐसे ना ना ना, वी आर इन कैनेडा, बहुत सारे लेयर्स करने, देन विल गो। दैट्स द बाहर का नज़ारा। ओके, ठंडी इतनी नहीं है। एंड दिस इज़ जस्ट द सेकेंड टाइम दैट हम लोग ये स्नो स्टॉर्म देख रहे हैं, बट दिस इज़ रियली अ बिग वन। सो लेट्स सी। ये फर्स्ट या 2 लेयर की स्नो हो चुकी है इधर। सो व्हेन इट कम्स टू स्नोइंग, पीपल जनरली से दैट कनाडा में बहुत स्नो पड़ती है। आई बिलीव दैट्स नॉट करेक्ट। मतलब हम लोग आए हैं तब से ये जस्ट तीसरी बार है जब स्नो पड़ रही है। सी दिस स्नो आई लव, राइट, बट ये जो ऐसे फिर स्नो हो जाते हैं ना, फिर उस पर वॉक करना दैट इज़ डिफ़िकल्ट। सो यहाँ पे टेम्परेचर ना जल्दी पॉजिटिव में जाता ही नहीं है कि ये सारी स्नो पिघल जाए। सो यहाँ पे ठंड ज़्यादा पड़ती है। स्नो इज़ नॉट एन इशू। सो वेलकम टू नॉर्थ पोल। यहाँ पे ऐसी स्कूल बस होती है। ये स्कूल बस गई है अभी, बट जो स्कूल से नज़दीक रहता है ना, उनको स्कूल बस नहीं मिलती। सो टू गेट द एडवांटेज ऑफ स्कूल बस यू हैव टू स्टे एटलीस्ट 1 से 1.5 किलोमीटर दूर अगर आपका घर है, देन ओनली यू विल बी गिवन स्कूल बस फैसिलिटी। सो हमारा घर इतना दूर नहीं है, हमारा घर जस्ट 300 मीटर्स पे स्कूल है। सो यस, और स्कूल में भी ना कितना भी स्नो हो, कितना भी ठंडा वेदर है ना, तो भी बच्चों को खेलने के लिए वो लोग भेजते हैं बाहर। सो इट इज़ रिकमेंडेड कि विंटर में ना आप टाइम में आप बच्चों को बैग में स्नो पैंट्स दो, सो दैट दे कैन वेयर इट इन द ब्रेक टाइम। पूरा पाथवे स्नो हो गया है। सो अभी तो इतना कुछ लग नहीं रहा है,
बट सुबह से न्यूज़ में बहुत आ रहा है एंड दिस इज़ जस्ट आर सेकेंड टाइम वी आर एक्सपीरियंसिंग स्नो स्टॉर्म. सो वो एक एंग्जाइटी रहती है ना कि यार कितना ही बुरा होगा, कितना ही होगा, यू नो, दैट एंग्जाइटी इज़ देयर. सो लेट्स सी. मैं आपको I'll keep you updated. It is what it is right now. चलो, यहाँ पे देखो ये रोड पूरा क्लियर है. सो ये रोड पूरा क्लियर है. सो कितना भी स्नो हो जाए आई थिंक, बट रोड ये लोग क्लियर रखते हैं. ओ माय गॉड, क्रिसमस ट्री के ऊपर स्नो, कैन यू बिलीव इट? Looks so beautiful. मैजिकल लग रहा है. And you can see gloves निकाल दिया है क्योंकि उसको गर्मी हो रही है. Can you believe? हम लोग जब ये क्रिसमस ट्री बनाते थे ना, तब हम लोग आर्टिफिशियल स्नो रखते थे क्रिसमस ट्री पर. इट्स वो कॉटन बॉल्स. दिस इज रियल स्नो. आई डोंट नो व्हाई बट आई एम एंजॉयिंग द स्नो. हाँ, कोई बोलेगा हाँ नए नए हो ना इसलिए एंजॉय कर रहे हो. दैट्स ट्रू. वी आर न्यू टू दिस वेदर एंड वी आर एंजॉयिंग. इनफैक्ट कियान को तो स्नो में खेलना बहुत ही पसंद है. चलो, ये देखो, लुक एट दिस. मतलब ठीक से रास्ते पे चल के आना नहीं है हमें. चलो, कियान को स्कूल से ले लिया है और हम जा रहे हैं. लुक एट द हालात. गुड मॉर्निंग एवरीवन. सो आज दूसरा दिन हो गया है. कल रात को बहुत स्नो हुई है. स्नो स्टॉर्म अच्छे से हुआ था. तो लेकिन बाहर जाके देखते हैं कि कितना स्नो है. सो लेट्स गो. ये नज़ारा है. इतनी थिक लेयर हो चुकी है. अभी मैंने इतना मेरा वॉकवे बना लिया है. ये स्नो ब्लोवर्स एंड एवरीथिंग इज निकल चुका है. कियान इधर आओ. पूरा कवर्ड इन स्नो. तो मोटी मोटी लेयर हो चुकी है स्नो की. तो जो रास्ते हैं वो पूरे क्लियर है. एज यू कैन सी. So if you can see, oh, that's so beautiful. Christmas trees covered in snow. Wow. और ये वॉकवे है. स्नो हो रही है अभी भी, बट टेम्परेचर मैनेजेबल है. बट या पता नहीं कितनी होगी. और अभी सारे लोग ने शॉवलिंग स्टार्ट कर दी है. हेलो एवरीवन, एंड टुडे इज़ द थर्ड डे जब स्नो स्टॉर्म आके गया है. सो स्नो स्टॉर्म के बाद सब जगह बर्फ़ हुई थी, लेकिन रोड्स ऑलमोस्ट क्लियर हो चुके हैं. हाईवे भी प्रॉपर से चल रहा है. ये जो मेरे पीछे है वो मेन रोड है. सो देयर इज़ नो प्रॉब्लम, नो इशू. और घर के बाहर ढेर लगा है. आज बहुत ही अच्छा सन आया हुआ है. हालांकि वो सन कुछ गर्मी नहीं दे रहा है, बट या इट्स सनी मॉर्निंग. सो व्हेन जब स्नोफॉल थी तब टेम्परेचर 0 या 1 रहता है. बट स्नो स्टॉर्म के बाद ना टेम्परेचर
बहुत ज़्यादा कम हो जाता है. सो टुडे इट इज़ -6 बट इट फील्स लाइक -14. सो आज ठंड है. ऐसे ढेर लगे हुए. ओके सो यस, वैसे कुछ हुआ नहीं था बट जनरली इट इज़ गाइडेड दैट अगर स्नो स्टॉर्म है तो आप पानी भर के रखो, आप टॉर्च कैंडल्स साथ में रखो, कीप योर सेल्फ वार्म. क्योंकि अगर इलेक्ट्रिसिटी आउटेज हो गई देन देयर बी नो हीटर, राइट? सो यस, यू शुड टेक केयर. कल तब सब जगह स्नो था और आज लाइफ पूरी नॉर्मल लग रही है. बट अब टेम्परेचर कितना जल्दी ऊपर जाता है, डिपेंडिंग ऑन दैट ये सारी स्नो मेल्ट होगी, वरना ये ऐसे ही रहेगा. सो एज यू कैन सी हियर, सन है ऐसे नहीं. That's what is the sun. Okay then. So आज मैं ये व्लॉग यहीं पर एंड करूँगी. So ये था ओंटारियो का one of the biggest snowstorm. If you like the video, kindly subscribe the channel. Thank you. Bye. Bye bye from the sunny morning after snowstorm. Bye.